सर्व सिख संगत का मथा टेकिया वाचना जी भगती प्रवान हो सचे शाह आप की आज्ञा से आए भोज करने से परम पवित्र श्री हरसर सुदासक जी तीरथ का दर्शन किया मन बड़ा आनंद हुआ और आपकी दया करके गंगा माता का हर भी प्राप्त होया श्री जपची साहिब जी के पाठ करके चढ़ा प्रसाद करवा कर अरदास करके फूल भी श्री रामसर जी को इश्नान करवा के रावी के बीच परवाह कर दिए बड़ा बैराग हुआ अब आपके दर्शन करने को मन हुआ है ऐसी प्रार्थना लिखकर अरदास लपाफे में बंद कर के हिम्मत देव के हाथ विखे देकर यह कहा कि आप जल्दी जाकर सच्चे पातशाह का दर्शन करो और असी भी पांच दिन तीकर श्री महाराज जी के चरना में हाजिर होवे हिम्मत देव ये बात सुनकर बड़ा प्रसन्न हुआ और बड़े आनंद से दिन रात चला सतलुदर से पार लंघ कर आनंदपुर विखे जाए पहुंचा सच्चे पातशाह जी ने हजूर जाकर के बैठ के सीस लिवाकर पेटा दिया ता श्री गुरु जी संगत से समाचार पूछा अरदास पढ़कर संगत को मान दिया अर बचन सिखो हिम्मत देव को ले जाओ गरम जल से स्नान करवा कि दूध रस्ते का थकेवा उतर जाएगा सिखा ने थोड़े दिन श्री हरसा जी ने हर रोज श्री जपजी साहिब जी दे करके अर फुल परवाहे कर आनंद से युक्त होकर कड़ा प्रसाद करवाए कर अदासा सोध कर अधीन होके चलने की तैयारी करी तीरे तीरे चल सतलुदर स्नान करके जाए गुरु जी के दर्शन किए और चरणों में शीस निभाए दर्शन पाया शोभा रूपी तख्त पर दीवान में श्री सतगुरु जी विराजमान थे सिख दर्शन करके निहाल हुए और कहा वाह श्री गुरु नानक जी और गोबिंद सिंह जी तेरी सच्ची कला सच्चा सचा सिखों के प्रेम से मगन हुआ श्री गुरु जी तन तन कहकर बचन किया निहाल हुए तुसी जे श्री गुरु तेग बहादुर जी परवाहे कहो बकत, बकत मल कैसा तू तीरथ है आ सच्चे पातशाह जी सत अस्थान है भजन रूप तीरथ है गंगा जी कहा मैं श्री अकाल पुरख जी के हुक्म से तप करने को संत रूप धार करके यहाँ रहती हूँ जो सिख श्री जपी साहिब जी का दूध आहार करके पाठ करे शुद्ध मन से तो सुते ही अकाल पुरख जी के दरबार विखे परवान हो और मैं भी उसको दर्शन देवगी और जो सिख सिखनिया इशनान करके जप तप व्रत करे कड़ा प्रसाद लेकर यथाशक्त पेटा लेकर हाजिर हो उसका फल दिल मन होके प्राप्त हो, हो और उसके किसी तीरथ की बादशाह ना रहेगी गुरुजी ये वचन सुनकर बड़े आनंद हुए और हुक्म देकर कड़ा प्रसाद कराए जोड़ मेल आनंद होकर प्रातः काल श्री गुरु तेग बहादुर जी अगे अर्दास करके प्रसाद भरताए आज्ञा को पाए कर लांगरी तुरंत उत्तम करके श्री वाहेगुरु जी का जाप करके प्रसाद अमृत वेले तैयार कर दीवान गुरु के विखे लेकर हाजिर हुए सिख आशा दी वार लगाए अनंत साहिब जी का पाठ कर अरदास सोध कर लगे वरदान तारागिया राग माज विचो शब्द उचारया होवत जो रचित ना हुए का हुक्म ना मेटे कोई इस प्रकार शब्द पढ़कर भोग पाया बोलो भाई जी वाहेगुरु वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह